एक सेवा मुकत फौज करनल उस दे हमला करने का दोष सी अदालत ने पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के मामले की जांच सीबीआई सौंपने के हकमरार रखा पुलिस अधिकारियों की पटीशन खारज कर दिता पटी खारज करते हुए जस्टिस संजय कुमार अते सतीश चंद्र शर्मा दे बेंच ने सख्त लहजे विच कहा तो जंग दौरान फौज के जवानों की प्रशंसा करते हो पर शांति दौरान उन्हों का अपमान करते हो वो देश दी रख्या करते दे हुए तिरंगे विच लपेट के वापस हन। जस्टिस शर्मा ने कहा ती घर आराम सौंधते हो क्योंकि वह सरहद से मनफी चाली डिग्री तायनात हैं एफ आई आर अठ दिन की देरी तोड़े एस एस पी कहें कि गिरफ्तारियां इसलिए नहीं कितिया जा रही क्योंकि दोषी पुलिस वाले हैं ये कानून का मजाक है जस्टिस संजय कुमार ने कहा जे ती कु गलत नहीं किया है तो सुतंत्र जांच तो क्यों डरते हो पंजाब पुलिस के जिन्हों अधिकारियों की पटीशन सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिती ने अदालत दलील दिखती कि जिस तरह हाई कोर्ट ने सी बी आई जांच का हुक्म दिता है वह पखवाती उन्हें के मुकदमा अजे शुरू नहीं होया है, पर हाई कोर्ट ने अजिहा हुक्म दिता है जिमें ही दोषी हो भी दावा किया कि जांच पहला ही एक सीनियर आई पी एस अधिकारी सौंपी गई थी इस निरपक्ष ढंग पूरा करने दिता गया इसलिए हूँ सीबीआई जांच की कोई लोड नहीं है पुलिस मुलाजमान वालों यह भी दलील दिखती गई सी हाई कोर्ट का हुक्म एक पासड़ है जिसना उन्होंने अकसा अधिकारुकसान नु नु पहुंचाया है पर सुप्रीम कोर्ट ने इन्होंने सारिया दलीलों रद्द कर दिता कहा कि जेकर लुका कुछ नहीं है तो सुतंत्र जांच तो डरना नहीं चाहता जदों पीड़ित फौजी अधिकारी स्थानक पुलिस तो इंसाफ मिलन की कोई उम्मीद नहीं दिखाई दिखती उसने कोर्ट का दरवाज़ा हाई कोर्ट ने पहला जांच की जिम्मेवारी चंडीगढ़ पुलिस के आईपीएस अधिकारी मनजीत एस पी यूटी सौंपी चार महीनों जांच पूरी करने के हकम द पर इस निर्देश तो बाद भी किसी भी दोषी पुलिस वाले गिरफ्तार नहींपक्ष नहीं, नहीं जापी सोलह जुलाई के सौंप दिखती गई तो पटियाला यात्रा दौरान जदों एक फौज के करनल उसके पुत्र ने एक ढाबे खाना खाने ल रोकी तेजूद चार पंजाब पुलिस वाले ने उन्होंने अपनी कार हिला इनकार दोवें कथित तौर से कुटमार की गई करनल ने दोष लगाया कि उसू एफ़आईआर दर्ज करने बहुत करजना पिया पर पंजाब सरकार ने अपने अधिकारियों को बचाने की कोशिश की एफआईआर दर्ज दिन कर देरी हुई